तो भाईडो मैं लेके जा रहा हूँ कबूतर को डरबो। तो अब मैं ना ऊपर रखांगा और 2-4 दिन में कबूतर लेकर आऊँगा। ऑर्डर करूँगा है हमारे कबूतर को डरबो। आज हम हमारी छत पे बनाऊंगा सेटअप। तो थे मन सपोर्ट करो और हम लेकर आएंगे अब कबूतर, जो कि हमारे से 20 किलोमीटर दूर से कबूतर आ रहे हैं, हमारे ऑर्डर करे हुए हैं। तो वो आएंगे, फिर इसमें डालेंगे, आपको दिखाएंगे। रोज़ की वीडियो गिरांगा। फिर लाइक करो, सब्सक्राइब करो और घंटा दबाना मत भूलो। तो शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा करो। तो अब ओजू तो एक ही ले आए या पिंजरा और भी इंशाल्लाह सोच रखे। हाँ क्या मैं पूरा में नया सेटअप बनाने की सोच रहे हैं। ये देख लो वो सेटअप आप लोग बकरिया को है। तो हम बकरी ओजू तक गाली को नहीं, ठीक है।